So welcome back. This is lecture 6 of standard costing and variance analysis. And this is for cost accounting of group 1 and CMAFM group 2. Okay. The common part of standard costing. Right. There'll be some additional variances and all for group 2, which we'll be doing separately. Okay, fine. So yeah, our lecture 6 is standard costing. We had gone through the problems. Abhi my second problem was, which I was explaining to you again, right? Ye chal raha tha hamara, this one. So you can see the previous video if you're directly seeing this video. Okay, iska ek half part already discussion has been done there. So we are continuing from there now. Chali. So here, what we had seen is, okay, so here hum baat kar rahe the about price variance, correct? So this is price variance mein, this is actual and this is standard. Okay, in these two tables, see, there is no difference apart from the price. Only difference which is being caused in these two is the price. The mix of materials is the same in both, hai na? Mix of materials is same. इसीलिए जो प्राइस जो आपने कभी भी प्राइस वेरिएंस वो होता है ना जो आपने पे किए व्हाटएवर प्राइस यू आर पेइंग व्हाटएवर यू आर परचेसिंग प्राइस वेरिएंस अप्लाइज ओनली टू दैट ठीक है प्राइस वेरिएंस कैन नेवर बी इमेजिनरी व्हाटएवर यू हैव पेड व्हाटएवर यू हैव परचेस्ड प्राइस वेरिएंस कैन अप्लाई ओनली टू दैट ठीक है सो प्राइस वेरिएंस विल अप्लाई ओनली टू दिस मच डेटा एंड दिस इज द स्टैंडर्ड फॉर इट सो द प्राइस वेरिएंस विल बी स्टैंडर्ड माइनस एक्चुअल जैसे मैंने बोला था The original standard always take it as first standard. And a standard, most important standard is this. So whenever you are comparing this table and this standard table, this is second standard. Okay. The standard of actual. Okay. So take it as second preference. So isme kabhi bhi ye standard pehle rakhenge in showing the answer. Okay. This is priority 1, priority 2. This is priority 3. Okay. So chali. So what will be this? Kitna aayega bataiye? Standard minus. Actually, this standard 6900 minus 7370 and 470, which is minus 470. Yani main bol sakta hu ki 470 adverse. Theek hai? Yes, 470 adverse. Theek hai? This is price variance mil gaya mujhe. Okay. Now, yahan pe jo hai, dekhiye. What we do next is your usage variance. Okay. So now this is your actual data. And in this table, you have removed the price difference. Okay, your price difference chala gaya. So now what will be the difference between this and this? Okay. So ye hai aapka standard, ye hai actual data, but in standard price. So this will be actually your usage variance. Okay. जो यूसेज के कारण जो वेरिएंस आ रहा है दैट विल बी दिस ठीक है व्हाट द पॉइंट क्योंकि इसमें प्राइस वेरिएंस तो यहां एलिमिनेट हो गया ऑलरेडी राइट दिस टेबल डजंट हैव प्राइस वेरिएंस नाउ सो दिस 7000 माइनस 6900 दिस इज कॉल्ड योर यूसेज वेरिएंस ये कितना होगा स्टैंडर्ड को पहले रखेंगे कभी भी जैसे मैंने बोला ये 1 है ये भी स्टैंडर्ड है ये भी स्टैंडर्ड है बट दिस इज 1 सो कीप दिस इन फ्रंट ओके एंड व्हाट डू यू गेट 100 right and 100 is favorable positive okay any doubt till here anyone okay got it why it is favorable chali so now right so now see last thing which you have to calculate is usage value further sub parts of usage variance which is mix and yield variance how we do it is so basically your usage variance is difference between this and this correct difference between this and this now we are just breaking this difference into two parts okay how I'll make it is just match the input
Okay, with the quantity of this input. What is the quantity of input here? 2900. Okay. 2900000 is the quantity of input. Yeah. Okay. So what I'll do is I'll find out. I'll say for 3000 my standard is 7000. For 3000 my cost is 7000. Okay. What will be the my cost for 2900? ठीक है, दिस आई विल फाइंड आउट फर्स्ट. ओके, ये हो जाएगा इसका आंसर. आई शो यू इज इक्वल्स टू 2900 इनटू 7000 अपॉन 3000. ठीक है, इनटू 3000. ठीक है, इन अदर वर्ड्स क्या है, आपको दिस मनी 7000 हैज बीन मल्टीप्लाइड विथ रेशियो ऑफ 2900 अपॉन 3000. ये जैसे मैंने टोटल को निकाला है ना, वी हैव फाउंड आउट टोटल. यू कैन फाइंड पर मटेरियल ऑल्सो सेम थिंग. ठीक है, 3000 और 4000 इसका भी आप निकाल सकते हैं. वैसे अगर मैंने पर मटेरियल निकाला, सपोज इफ आई वॉन्ट टू टेक आउट पर मटेरियल, आई विल डू इट लाइक दिस. इंटू 3000 इंटू 2900 अपॉन 3000. ठीक है, अभी this becomes 2900. ठीक है, ये हो जाएगा is equals to 4000 into 2900 upon 3000. ऐसा किया ना, then these two if I'm totaling, if I total these two, ये same as ये है. Okay, so जैसे मैं total का निकाल रहा हूँ आपको ऐसे in problems. Okay, sometimes you will have to take this variance. Total में नहीं, आपको material wise show करना पड़ता है. So इसमें कुछ भी नहीं, just you have to multiply. ये दोनों को इससे multiply कर लिए 2900 upon 3000 से. Total you will get is the same 6766. ठीक है, फिर आगे का analysis हम 6766 से करेंगे. Okay, got it? तो चलिए, ठीक है, ये बात हो गई. So now, so this is how much. 6766. So what I'm saying is, if instead of for 3000 standard cost is 7000, for 2900 standard cost will be 6766. अब यहाँ पे मैंने क्या किया, 3000 से 2900 एक 100 मैंने उड़ा दिया. करेक्ट, when I brought it down to 2900 एक 100 मैंने उड़ा दिया ना. जो ये 100 जो उड़ाया है ना मैंने, that is your sub usage variance. Okay. So here I have brought 2900 equal to this for comparison. ठीक है, मैंने यहाँ पे क्या किया है, I'm just explaining you इसका पूरा logic. Okay, so I'm not really going like ये formula में ये डाल दो ये आ जाएगा answer. I'm explaining you कि ये conceptually ये कैसे होता है, how standard costing is done. ठीक है, so that it will be helpful. मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको ये मालूम होगा ये theory, इसको ये कैसे करना है. If you know कैसे भी प्रॉब्लम हो, यू विल बी एबल टू फाइंड आउट वेरियंसेस. ओके, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये 3000 और 2900 का जो वेरियंस है 100, यही सब यूसेज, ये सब कहीं पे लिखा नहीं है, इट इज नॉट रिटन एनीवेयर. ओके, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको डिटेल में समझे, यू हैव टू सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इन डिटेल हाउ यू हैव फाउंड आउट ऑल द वेरियंसेस. ठीक है, सो व्हाट इज ये 100 जो मैंने उड़ाया है यहाँ पे, ये कैसे मैं निकाल सकता हूँ. 1 is 7000 minus 7766. That will be the value of that 100, right? Okay. और या या यहाँ पे या तो direct आप use कर लो 100 का. You can take it out instead of 2900. Just put 100 here. 100 into 7000 upon 3000. You will get the same figure. Okay. So यहाँ पे what I am saying is, one moment. I'll have to put my charger. Okay, so ठीक है, so this 2009, this 100 which I have removed here when I brought it down to 2900, that 100 is my sub usage variance. ठीक है, so sub usage variance will be equal to 7000 minus
this 666. Okay, 233. Another way, what I told is just find it out for 100 year directly. The 100 ke liye, how much this will be? Find out. 100 into 7000 upon 3000. Okay. It will be equals to 100 into 7000 upon 3000. Okay, this will also come same as 2333. Okay, understood, right? So now this is your sub usage variance, okay, which is also called as yield variance if you compute it from the output. Okay, it is basically the yield wastage. Yield ka maane se jo nuksan ho raha hai, wo hum bata rahe hain. Okay, aapne 3000 dala, okay, wo actual mein just 2900 they have put and they have got the same yield. So this 100 is a wastage for you. That's what we are finding out. Okay. So it is a wastage, correct? So yield mein ye dekhna hai kabhi bhi. Actual isme, is it an advantage or is it a wastage? Here, actual mein it is an advantage, right? In standard mein wo jyada ho gaya. So this becomes adverse. 233.33. Okay. Is your adverse variance. Sorry. In actual, कम में हो गया ना आपका, actual में कम में हो गया, so it's a favorable variance. ठीक है, always actual के साथ compare करना. ठीक है, जैसे यहाँ पे आपने material cost variance में क्या किया था, आपका actual में ज्यादा हो गया था ना, actual में ज्यादा हो गया तो आपने adverse बोले, right? So actual में अगर कम में हो रहा है, तो actual में कम yield यानी कम मटेरियल में आपका काम बन गया ना, इट्स एन एडवांटेज, कॉस्ट सेविंग इन एक्चुअल, सो दिस इज फेवरेबल. ठीक है, दिस इज योर मटेरियल सब यूसेज वेरियंस. ठीक है, ये समझ में, इतना समझ में आपको बताया, फिर मैं मिक्स वेरियंस अभी सी स्ट्रेट फॉरवर्ड है ना. मिक्स वेरियंस नाउ स्टैंडर्ड आई ब्रॉट डाउन टू 2900, दिस इन एक्चुअल, दिस इज 2900. ठीक है, the difference now between this table and this one, difference between this cost and this table, okay, is only because of the mix of materials, because prices are same in both, so this will become your mix variance. ये कैसे निकालेंगे यार, ठीक है, यू विल टेक दिस 6766. ओके, सो जस्ट गिव प्रेफरेंस टू योर स्टैंडर्ड टेबल ऑलवेज. ओके, 6766 माइनस 6900 एंड यू आर गेटिंग नेगेटिव. माइनस 133. ओके, सो माइनस 133 मीन्स इट इज एडवर्स. कभी भी बेस्ट चेक इज the usage variance should be equal to sum total of these two. Now here up 233 or minus 133, if you add it you get 100, correct? So this is your mix variance. ठीक है, अब समझ में आया? तो ये करना पड़ता है. इसमें मैं एक चीज और बताता हूँ. In your study material there's some terms used. See here, इसमें ये जो बोल रहे हैं ना, स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ स्टैंडर्ड मटेरियल इज अवर, दैट इज अवर स्टैंडर्ड टेबल, पहला वाला जो 7000 है. ओके, सेकंड रिवाइज स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ मटेरियल 6767, ये है देखिए दिस वन. सो ये जो व्हेन यू आर रिवाइजिंग दिस टू 290, यू आर रिवाइजिंग दिस टू 2900. ओके, टू कंपेयर इट to get the actual mix variance, we had to revise it. Okay, agar main 3000 se compare karta 2900 ko, I would not have got the real mix variance, so I had to bring it down to 2900, only then I could get the mix variance. So 2900 jo maine kiya, ye 6700, ye do cheezon mein kaam aaya mujhe. Okay, correct. Ek to one, I reduced from 7000 एंड आई गॉट माई सब यूसेज वेरियंस. दूसरा, इसमें से मैंने ये रिड्यूस किया एंड आई हैव गॉट मिक्स वेरियंस. सो दिस रिवाइज्ड वैल्यू इज यूज्ड इन टू केसेस,
in yield variance, that is sub-usage variance also, and your mix variance also. Got it? So इसमें जो है, this is your 7000 जो है, this is your first figure. Okay? इसको वो लोग क्या बोलते हैं? This is called as revised standard quantity. The cost of revised RSQ. This is your RSQ, revised standard quantity. ठीक है? और देखिए अभी इस टेबल को क्या बोलेंगे? ये 6900 है ना? और एक्चुअल तो एक्चुअल है 7370, this is 6900. तो बता रहा हूँ मैं आपको क्यों. ठीक है, 6900 स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ एक्चुअल मटेरियल. ओके, एंड दिस इज एक्चुअल. सो दीज आर द फोर फिगर्स ओनली जो उन लोगों ने निकाला है, बट ओनली थिंग इज दे आर शोइंग इट लाइक दिस, जिससे थोड़ा कंफ्यूजिंग बनता है. एसक्यूएसपी, आरएसक्यू इनटू एसपी, एक्यूएसपी और एक्यू. आप लोग सीधा सीधा ना, यू कैन वंस यू कंप्यूट दिस, जस्ट राइट इट लाइक दिस, स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ स्टैंडर्ड मटेरियल. ये अपना फर्स्ट स्टैंडर्ड नंबर वन. ओके, रिवाइज स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ मटेरियल वो है जब हमने get done that this into that upon वाला जो किए थे हमने second case में. Okay, that is your revised standard cost of material. Okay, and this is your actual table where you had put only the standard prices, standard cost of actual material. ये वो है, और ये तो actual है as given. बस इसमें से आपको एक में से दूसरा माइनस करना है और सारे आपको वेरियंस निकालते जाना है. That's what we did here, right? हमने वही किया ना यहाँ पे. ठीक है, हमारे पास ये चार फिगर थे. ओके, वी हैड विच फिगर्स? वी हैड दिस टू, दिस इज थ्री, दिस इज फोर. तभी चलिए एक एक करके हम लोग देखते हैं क्या रहेगा. नाउ दिस माइनस दिस इफ यू डू, ओके, यू विल गेट मटेरियल कॉस्ट वेरियंस. दिस इज मटेरियल कॉस्ट वेरियंस. ओके, नाउ this minus this if you do, you will get price variance. ठीक है, now you get revised standard quantity here. After revised standard quantity, this minus this you should do. Okay, you will get sub usage variance. Then do this minus this, you get yield variance. खत्म हो गई बात. Okay, that's all we have to do. Understood? So I've spent so much time on this problem so that because in this problem we'll understand the concept, the flow of it. ठीक है, क्या कैसे डेटा घूम रहा है वो समझ में आ गया, then it will be very easy. ठीक है, any questions, any doubts? Now, so I'll move to illustration 3 then. Okay. You have to calculate usage, price and cost variance. There is no mix here. ठीक है, there is no mix. Quantity of material purchased 3000, value is 9000. Quantity of material purchased means this is actual. 3000 units purchased at 9000. ठीक है, that means 3 per unit. 9000 upon 3000, 3 per unit. Standard quantity of material required for 1 ton of finished product. For 1 ton of finished product, we require 25 units of raw material. ठीक है, 1 ton means 1 unit. So don't worry on seeing ton, कि क्या ton का क्या आ गया, okay? Right? So there's nothing, this is just 1 unit of finished product. Standard price of material is 2 per unit, as actual we saw 9000 upon 3000 is 3 per unit, correct? So standard was 2 per unit. Closing stock, opening stock is nil, so no problem. Closing stock of material is 500. So closing stock के लिए हम variances नहीं निकालते, okay? We don't find variances for closing stock because it has not been produced. Till when it is produced, only then we'll come to know the mix variance, the yield variance, correct, after production. Hence closing stock should be left out. So quantity purchase is 3000 minus closing stock 500. So you'll find variance only for 2500. ठीक है? Closing stock को छोड़ देना चाहिए. You can find price variance. But अभी it doesn't make any sense unless you have other variance. Okay, if they ask for price variance, you can find. ठीक है? But so you cannot find the other variances. So always take off closing stock. यहाँ पे हमको what you are doing is you have to do 3000 minus 500 is your production. For this we will find out variances.
this becomes 2500. Last thing they have given is finished product is 80 tons. ठीक है, finished production now दे दिए कि 80 tons. Okay, that means in both cases the finished production is same. Okay, it is for 80 tons. ठीक है, तो 80 into 25, एक टन के लिए 25 यूनिट्स चाहिए. सो 80 के लिए कितना चाहिए? 80 into 25, which is 2000 units. Okay. So this is standard rate. So 2000 units you require for standard. Standard for 80 tons. ठीक है, 80 tons का output match करने के लिए what you have to do is 80 into 25, so you will get production. ठीक है, अब इसका solution देखते हैं. So this is basically the data. अब यही data हम set करेंगे. We'll set in the same table, same data. ठीक है. Now if you see here. Okay, so just see. First, let's see the standard. Okay, your unit is 2000 units. ठीक है, अभी हमने just now I showed you 2000. Price is 2, correct? So total cost will be 4000. For actual, it was 2500. 3000 minus 500. Okay, price is 3 into 3 you do, and you will get 7500. Okay, so third table we have made again. Okay, this actual इसी का at standard price. Okay, so this will give you 2500 into 2500. बस तीन table हमारे बन गए. अब आपको variances निकालना है. Now, so what is the variances for this? This is standard and this is actual. Okay, so 4000 minus 7500 कितना आता है? Minus 3500. ठीक है, so what is it, favorable or adverse? Adverse. Adverse variance. Material cost variance is 3500. Okay. Adverse. Now material price variance. For price variance, we'll compare these two tables, right? First two. ठीक है, this is your actual. And this is actual in standard price. ठीक है, so अब बताओ आप को बताओ, is it a negative variance or positive variance? What will be the value? Sir, 2500 adverse. 2500 adverse, correct. Very good. ठीक है, बढ़िया है. अभी आपको लॉजिक समझ में आ रहा है. So, ये बोलेंगे हम 2500 एडवर्स. ओके, हाउ वी गॉट इट? ये हमको मिला ऐसे 5000, ये स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ एक्चुअल है. ओके, माइनस दिस, इसका भी नाम मैं आई राइट इट हियर, स्टैंडर्ड कॉस्ट ऑफ एक्चुअल क्वांटिटी. ठीक है, सही हो गया प्राइस वेरिएंस. अब रह गया हमारा यूसेज वेरिएंस. या मिक्स तो है ही नहीं, देयर आर नो डिफरेंट, टू डिफरेंट मटेरियल्स, नो क्वेश्चन ऑफ मिक्स. सो नाउ व्हाट इज योर यूसेज वेरिएंस के लिए हम क्या करेंगे? यू हैव टू कंपेयर दिस टेबल विद दिस टेबल. ठीक है, दिस इज योर फर्स्ट स्टैंडर्ड. 4000 माइनस 5000 which will give you 1000. Okay, adverse, negative with adverse. Always MCV is equals to MPV plus MUV. Okay, and MUV is equals to sub usage variance plus mixed variance MUV. Okay, so always best way to check is this, is this equal to this plus this? Yes, it is. Okay, samajh gaye? Any problem isme? सर इसमें एक बार यील्ड वाला निकाल के देखें जो लास्ट क्वेश्चन में निकाला था इसमें. हाँ अच्छा, तो इसमें जो है ना क्या होगा कि आपको इसमें मिक्स नहीं है. ठीक है, सो मिक्स नहीं है तो क्या होगा, आपका यूसेज और यील्ड वेरिएंस दोनों सेम आएगा. ठीक है, तो अब देखिए आपका ये है 2000 आपने डाला है. ओके, सो
बट एक्चुअली कितना डालना चाहिए आपको, 2500 करते हैं इसको यील्ड में सेम बनाने के लिए, करेक्ट। तो 2500 में ये कितना आएगा, ओके, इज इक्वल्स टू 2500 इनटू ये 5000, ठीक है, ये आ गया आपका 2500 का। नाउ 500 माइनस, ठीक है, अब ये आपका यील्ड एक्चुअल यील्ड में ज्यादा आया है ना, एक्चुअल यील्ड इज, सो ये दिस इज एडवर्स, है ना, दिस इज एडवर्स। यील्ड में क्या देखना पड़ेगा, एक्चुअल में आपको ज्यादा पैसा लगाएंगे, इन दिस केस इन एक्चुअल यू हैव टू स्पेंड मोर, राइट, इन स्टैंडर्ड ओनली बाय 2000 यू शुड गेट इट। सो दिस वेरियंस विच इज योर 4000 माइनस 5000, इट्स एन एडवर्स वेरियंस, दैट इज 1000, और 1000 इज सेम एज योर यूसेज वेरियंस, क्यों, क्योंकि यहाँ पे मिक्स वेरियंस जीरो है, सो दैट्स व्हाई मटेरियल यूसेज, मटेरियल यील्ड वेरियंस और मटेरियल सब यूसेज वेरियंस रादर इज ऑल्सो 100, ठीक है। Okay, any other question? चलिए next problem. Compute mixed price usage variances. ठीक है, so कभी भी देख लेना problem में क्या क्या पूछा है करके, ऐसा कोई problem नहीं है कि write everything, ऐसा यानी that they will not give marks, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, but थोड़ा बहुत time हमारा save हो सकता है कि तीन चीज मांगा है हमने, पांच चीज लिखे, उतना ही हमारा टाइम जाता है। सो व्हेन वी आर प्रैक्टिसिंग वी विल डू, वी विल फाइंड ऑल द वेरिएंसेस, ओके, सो बट इन एग्जाम जस्ट बी केयरफुल, जितना पूछा है, सो नथिंग इज रॉन्ग इन राइटिंग ऑल वेरिएंसेस एज सच, ठीक है, यू विल नॉट लूज एनी मार्क्स, बट ओके। सो कंप्यूट ये तीन वेरियंसेस पूछ रहा है, देन ये है आपका स्टैंडर्ड टेबल यू हैव बीन गिवन, तीन मटेरियल है, सो यही हमको समझ में आ गया कि यू विल गेट मिक्स वेरियंस, ठीक है, एंड दिस इज, चलो ये सब है प्राइस, ये 50, ठीक है, ये 30 एक्चुअली मैंने लिखा है, ठीक है, ये 30 नहीं है, जस्ट टू पुट दिस एक्चुअल निकालने के लिए 30 रखा, ओके, सो दिस इज योर टेबल एक्चुअली, इतना, सो ये है आपका टेबल, ओके, दिस इज योर टेबल, दिस इज योर स्टैंडर्ड टेबल, और ये है आपका एक्चुअल टेबल, ठीक है, दिस आर द टू टेबल्स वी हैव गॉट, और ये जो थर्ड टेबल है दिस आई हैव मेड, ठीक है, एक्चुअल एट स्टैंडर्ड रेट, ठीक है, इसमें ये रेट है ना आपका एक्चुअल का, बस ये रेट के जगह मैंने आई हैव जस्ट टेकन स्टैंडर्ड रेट, दिस स्टैंडर्ड रेट्स आई पुट दिस, और ये जो आया है 10 इज बेसिकली इट्स अ मल्टीप्लीकेशन ऑफ 2 × 5 लाइक दैट, ठीक है, 3 × 10, अलग टेबल रखने से अच्छा मैंने यहीं पे इसको कर दिया उतना ही, ओके, यू कैन ऑलवेज हैव अ सेपरेट टेबल, दिस इज 6 × 15, समझ गए ना, दिस इज बेसिकली, सो देयरफॉर ये जो है, ये जो ग्रीन कलर का ये जो टेबल है, दिस पार्ट इज मैंने डाला है इसमें भी, okay, it was not in the problem, I've just put it now, so here if I see show you this, this is this 2 × 5 like that, okay, so ye ho gaya hamara last table na jo hum banate the mix ke liye, actual at standard rate, okay, standard cost of actual quantity, theek hai, samajh gaye, तो चलिए अब ये सब बन गया हमारा, अब ये इसके लिए मिक्स वेरिएंस के लिए भी और कुछ नहीं, देयर इज नो अदर डेटा, ठीक है, दैट्स ऑल, इतना ही दिया है बस इधर को, दैट्स दैट इज द प्रॉब्लम, ठीक है, सो ये पार्ट मैंने डाला है रेट, समझ गया ना आप लोग, यू अंडरस्टूड राइट, दिस इज द वन आई पुट फॉर कैलकुलेशन पर्पस, ओके, तो अब क्या करेंगे, पहले ये 30 का निकाल लेते हैं यहाँ भी, जस्ट हमारे मिक्स और यील्ड वेरियंस के लिए, well, ये 30 है ना एक्चुअल, सो इसका 30 का कितना, how much this will be, okay, you'll get
30 into 200 upon 50, so why is 150, 120 actually. Okay, so this I can just drag it and put it here. Okay, ठीक है, so ये आ गया हमारा 30 का 120 है. Okay, this is also our work. चलो अभी एक एक करके निकालते हैं variances, क्या क्या है बताइए. Tell me now, based on this, we have all data in front of us. What is material cost variance? 50. Adverse or favorable? Favorable. Good. Material cost variance is 50. Or price variance. Very good. It's 20 adverse. Okay. अब बताइए usage. Basically, so you will compare 30 adverse. ये दोनों को compare करेंगे. Standard, pure standard you will take. Usage है, mix नहीं, it's not mix and yield, usage. But usage, take the pure standard, compare it with standard 2, second standard, this is 130. ठीक है, so this will give you 70. So favorable or adverse? Favorable. जो साइन आ रहा है ना, आप बस इतना याद रखना, देखिए एग्जाम में जस्ट गेट दिस राइट कि आपका विच वन विल कम फर्स्ट, विच वन विल कम नेक्स्ट. सो ये आपको हो गया ना. सो स्टैंडर्ड इज दिस टेबल, एनीथिंग यू आर यूजिंग फॉर फ्रॉम दिस टेबल विल ऑलवेज बी फर्स्ट. सो ये आपको पता चलेगा, ये पहले आएगा एंड यू नो दिस टू आर इन्वॉल्व एंड 200 माइनस 130 इज 70 विच इज पॉजिटिव. स्ट्रेट अवे यू कैन राइट फेवरेबल. ठीक है, अभी चलते हैं, अभी क्या करते हैं मटेरियल. सर ये MUV वाले में दोनों स्टैंडर्ड को कंपेयर करते हैं. हाँ, MUV में क्या करते हैं कि देखिए MUV में दोनों स्टैंडर्ड को आप कंपेयर करते हैं. ठीक है, ये आपका पहला स्टैंडर्ड है, दिस इज योर सेकंड स्टैंडर्ड, इसको कंपेयर करते हैं. देन मिक्स में क्या करते हैं, ये 50 से इसको 30 में लेके आएंगे और वो जो 20 है that will go into sub usage variance. और फिर ये 30 को, ये 30 का जो value है, जैसे 120, we'll compare that with this. And that will be your mix variance. इस तरह से इसको बिल्कुल जो standard compare करते हैं, उसमें मतलब logic समझ नहीं आया, क्योंकि first standard में 50 units थे और जबकि actual units 30 units हैं, तो उन दोनों के price को compare करके क्या मतलब logic है? नहीं, ये जो है basically आप equation basis में मैं आपको मैं बताऊंगा जैसे क्या. अरे आप ये बोल रहे हैं कि ये यूसेज वेरिएंस जो है, हाँ, तो कैसे हमने 200 में से 130 लेस किया, 200 में से 130 लेस किया तो 70 फेवरेबल आया एमयूवी में. तो मैं बोल रहा हूँ कि 250 यूनिट्स की कॉस्ट है, 130 30 यूनिट्स की कॉस्ट है, तो यूनिट्स ही अलग है, तो उसको मतलब डिफरेंस निकाल के क्या लॉजिक है उसका. इसका जो है ना लॉजिक आपको समझने के लिए ना, तो इसका इसका दोनों का इक्वेशन आपको देखना पड़ेगा. ठीक है, सो मैं आपको समझाऊंगा वो अलग से. ओके, आई विल टेल यू सेपरेटली. ठीक है, कि वो कैसे मतलब वो इक्वेशन क्या है जिसमें यू विल गेट टू नो. इफ यू सी दैट इक्वेशन यू विल गेट टू नो कि ये जो 200 माइनस 130 है, इसी के दो पार्ट से ये 30, ठीक है, ये 30 वाला और ये 30 माइनस ये 130. ओके, ये दोनों इसी इक्वेशन के दो पार्ट है. वो इक्वेशन आप देखोगे ना, आपको सामने दिख जाएगा. अच्छा, अभी इसमें आपको समझ में नहीं आ रहा ना कि कैसे ये इक्वेशन, ये दोनों इज मेड अप ऑफ द अदर टू.
ठीक है, तो वंस वो इक्वेशन में आपको बताऊंगा, ठीक है, चाहे तो मैं इवन आई शेयर इट इन द ग्रुप एज वेल, ठीक है, इफ यू वांट देन यू कैन सी, ठीक है, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से दिस वेरिएंस जो है, जो आपका यूसेज वेरिएंस यहाँ का, ये जो हमने कंप्यूट किया ना 30 डाल के, ये कैसे मैचअप कर रहा है उसके साथ, वो क्लियरली दिखेगा उसमें। सर एक लेमन लैंग्वेज में एमयूवी का मीनिंग और पर्पस बता दीजिए, बस उससे भी समझ आ जाएगा एमयूवी का क्या मीनिंग और पर्पस किसका? है। एमयूवी है मटेरियल यूटिलिटी वेरियंस। हाँ, यूसेज वेरियंस वो है कि आपने जो मटेरियल को यूज किए हैं, ठीक है, आपको अगर 80 यूज करना था, आपने कम या ज्यादा यूज किए हैं, ठीक है, आपने 70 यूज कर ली या आपने 90 यूज कर ली, ठीक है, आपने यूज कम ज्यादा किए उसके कारण ये वेरियंस आ रहा है, ठीक है। अब ये यूज जो ज्यादा किए, इसमें इसमें दो चीजें हैं, एक तो है मिक्स, आपने मिक्स ठीक से नहीं किया, ठीक है, और दूसरा है कि कुछ सामान ज्यादा उड़ गया है, ठीक है, तो इसीलिए ये हमने ये दोनों तरीके से हम ये करते हैं, मटेरियल यील्ड वेरिएंस, दिस इज मिक्स वेरिएंस, दिस इज यील्ड वेरिएंस, ये है आपके यूसेज वेरिएंस का, और यूसेज वेरिएंस इज सेम, आप वो ये बता रहा है कि आपने प्राइस तो सब ठीक है, प्राइस के कारण नहीं, बट सामान कम या ज्यादा यूज किया आपने उसके कारण क्या वेरियंस आ रहा है, दैट इज योर यूसेज वेरियंस, ठीक है। चलो ये प्रॉब्लम कंप्लीट कर लेते हैं, और यूसेज यहाँ पे मिक्स वेरिएंस क्या आएगा बताइए मेरे को, टेल मी, यहाँ पे 30 डाला मैंने अगर, तो आई एम गेटिंग दिस, सो 20 के लिए इट इज 80, राइट, 200 माइनस 20, 120, ठीक है, और इट इज फेवरेबल, 80 इज फेवरेबल, ठीक है, क्योंकि एक्चुअल में कम में हो गया ना काम आपका, इसीलिए फेवरेबल, ठीक है, आपको मैं वो इक्वेशन में आपको बताऊंगा, इट्स लाइक दैट इज एन ऑफलाइन डिस्कशन, सो मैं उसके इसमें टाइम नहीं देना चाहता इन द सेशन, गिव शो यू दैट इक्वेशन जिसमें आपको ये पता चलेगा कि कैसे जो है मटेरियल यूसेज वेरियंस इज इक्वल टू मटेरियल मिक्स एंड मटेरियल यील्ड, कैसे ये दोनों मिलते हैं, ओके, दैट विल शो यू फ्लो ऑफ डेटा, आपको समझ में आएगा, ओके, सब मिक्स वेरियंस होगा फेवरेबल। अब यील्ड जल्दी से बताइए, टाइम कम है, व्हाट इज यील्ड वेरियंस, हाँ ये तो यील्ड है ना, ये यील्ड है अभी जो मैंने बताया, ये सब यूसेज वेरियंस यील्ड वेरियंस है, मटेरियल मिक्स 120 और 30 को कम 130 को कंपेयर करेंगे, यानी 10 एडवर्स, ओके, एंड दिस इज 80 फेवरेबल, 10 एडवर्स हो गया, ये 10 फेवरेबल, 70 फेवरेबल, ओके, इस तरह से ये सारे आ गए हमारे, अंडरस्टूड, कैसे निकालना है समझ गया, ठीक है, और करना है क्या, कि विल कंटिन्यू टुमारो, टुमारो आई मीन नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक सर। अच्छा ठीक है, चलिए, ओके देन, सी यू नेक्स्ट वीक।